नमस्कार मित्रों। आज हम अपने सर्दी और ज़ुकाम का जो सीरीज़ चल रहा था उसकी दूसरी वीडियो बना रहे हैं। दूसरा भाग है ये, और इस पे हम बात करेंगे मैनेजमेंट, प्रबंधन क्या होना चाहिए जब सर्दी और खांसी वगैरह हमें शुरू हो जाए। तो उसके लिए जो है हम उसको ठीक करने के लिए या उसको जल्दी से जल्दी वो समाप्त हो जाए, ताकि हम जो पीड़ा महसूस कर रहे हैं उस समय वो ख़त्म हो जाए जल्द से जल्द। इसके लिए क्या कर सकते हैं। पिछली वीडियो में हमने जाना था कि सर्दी और खांसी क्या हैं, क्यों हैं और कैसे हैं, क्यों आते हैं हमारे शरीर में, क्या इनका कारण है, ये हमने जाना था। जिन लोगों ने पिछली वीडियो नहीं देखी है उनको इस वीडियो में जो है उसका लिंक मिल जाएगा। वो लोग पिछली वीडियो देखकर समझ सकते हैं कि ये क्या था, खांसी और सर्दी क्या है, ये जान पाएंगे। तो अब इस वीडियो को जो है शुरू करते हैं, जो कि प्रबंधन पे है, यानी सर्दी और खांसी का जो है क्या इलाज है, क्या हम उसके लिए कर सकते हैं ताकि वो जल्द से जल्द अपना जो काम करने आया था वो करके जा सके। ठीक है, तो इसके लिए सबसे पहला जो है प्रबंधन है वो आपका उपवास है। ठीक है, कोई भी बीमारी होती है तो सबसे बड़ा आपका जो इलाज का तरीका होता है उसका वो उपवास ही होता है। क्यों उपवास होता है? क्योंकि उपवास शरीर में एक ऐसा माहौल तैयार करता है जिससे कि कोई भी बीमारी जो है जल्द से जल्द ठीक हो जाती है। ऐसा क्या माहौल तैयार करता है? माहौल ये तैयार करता है कि वो आगे कोई और चीज़ जो है शरीर को कोई और कष्ट, कोई और परेशानी नहीं देता है। जो बीमारी जहाँ पे भी है वहीं पे वो रुक जाती है। क्योंकि उपवास में हम क्या करते हैं, स्वयं में वास, उप मतलब स्वयं, वास मतलब रहना, स्वयं में रहना, यानी खुद में रहते हैं, बाहर की कोई चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते हैं या बाहर की कोई भी चीज़ अंदर शरीर में नहीं लाते हैं। ये सिर्फ उपवास का कॉन्सेप्ट खाने से ही नहीं है, विचारों से भी है। तो अगर हम उस स्तर पर नहीं जाके भी कर रहे हैं, अगर सिर्फ हम खाने को ही रोक दे रहे हैं, तो जो है ये भी आपको जो है काफ़ी हद तक मदद कर पाता है। तो अब जानते हैं कि उपवास करना कैसे है। उपवास करने में आपको जो है, जब शुरुआती अवस्था होती है सर्दी और खांसी की, तो आप जल पर यानी सादा पानी पर या फिर नींबू पानी पर जो है आप उपवास कर सकते हैं। अगर आपका खांसी और सर्दी जो है कम समय में जल्द ही आपको लगे कि अब ये 1-2 दिन से ज़्यादा नहीं रहेगा, ठीक हो जाएगा, या 1-2 दिन में ठीक हो जाता है, तो आप जल पर ही अपना जो है 1 से 3 दिन के लिए जल या फिर नींबू पानी पे जो है आप रहकर अपना सर्दी और खांसी जो है ठीक कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि सर्दी और खांसी लंबे समय तक के लिए रहते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसी जल और नींबू पानी पे ही कुछ और लंबे समय तक जो है आपको उपवास करना है। ठीक है, तो ये आपका उपवास लगभग 7 से 21 दिन तक जा सकता है। ये उन लोगों के लिए है जिनको बहुत लंबे समय से सर्दी और खांसी जो है चल रही है और अभी तक ठीक नहीं हो पाई है। अब ये 7 से 21 दिन में कभी भी बीच में भी ठीक हो सकता है, तो आप बीच में भी उपवास जब आप ठीक हो जाएं तो आप रोक सकते हैं। ठीक है, जनरली जो है शुरुआती अवस्था में 1 से 3 दिन में अगर आप उपवास रहते हैं जल और या फिर नींबू पानी पे, तो दोनों ही जो है आपके लिए बहुत अच्छे हैं। आप 1 से 3 दिन में ही ठीक हो जाते हैं। लेकिन जो लोगों को अगर नहीं ठीक हो पाते 1 से 3 दिन में, तो उनको 7 से 21 दिन तक अधिकतम लग सकता है। अब बात करते हैं कि उपवास के समय जो है हमें और क्या क्या जो है चीज़ें महसूस होती हैं, या सर्दी जुकाम जब हमें आता है, खांसी आती है, तो हमें जो है और क्या महसूस होता है। जब सर्दी और खांसी हमें आती है तो उस समय जो है हमें एक शरीर से अंदर से महसूस होता है कि हमें खाने की इच्छा नहीं होती है, जिसे कहते हैं लॉस ऑफ एपेटाइट, यानी हमें भूख नहीं लगती है। अब ऐसी कंडीशन शरीर में होती क्यों है, सबसे पहले जानने की बात ये है। हमें भूख नहीं लगती है, ये शरीर में कोई कमी या बीमारी नहीं है,
कई बार अक्सर ऐसा होता है कि जब हमें भूख नहीं लगती है तब लोग ऐसा भी समझ बैठते हैं कि शायद कोई अंदर बीमारी या समस्या चल रही होती है। पर इस समय जबकि सर्दी और खांसी जुकाम का समय होता है, इस समय भूख ना लगने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हमारे शरीर में कोई बीमारी है या फिर कोई समस्या आ गई है। इस समय शरीर हीलिंग क्राइसिस कर रहा होता है। हीलिंग क्राइसिस मतलब ठीक होने के समय का जो उन्माद होता है, शरीर में जो उन्माद उठता है उसे कहते हैं हीलिंग क्राइसिस। कब हीलिंग क्राइसिस कहते हैं? जबकि शरीर ठीक हो रहा होता है। दो समय पर शरीर में उन्माद उठते हैं। एक, जब शरीर किसी भी रोग से ग्रसित होता है, बीमार होता है, उस समय भी उन्माद उठता है। और दूसरा उन्माद तब उठता है जब शरीर ठीक होने लगता है। ठीक है, जैसे जॉन्डिस के केस में जब लीवर डैमेज होता है तब उन्माद उठता है और उस उन्माद के कारण जो है हमें भूख नहीं लगती है। वो भी एक प्रकार का हीलिंग क्राइसिस ही है, ताकि आप और कुछ भी ना खाएं, आपको भूख ना लगे तो आप कुछ नहीं खाएंगे, जिसकी वजह से और ज़्यादा लीवर डैमेज नहीं होगा। तो उसी तरह से सर्दी जुकाम खांसी में भी आपको भूख नहीं लगती है या बहुत कम लगती है। वो इसलिए है ताकि आप कम से कम खाएं और उसकी जो उस पर जो इस्तेमाल होने वाली ऊर्जा है जो कि आपके खाने को पचाने में लगनी थी, वो अब किस में लगेगी? आपके शरीर से जो गंदगियां हैं उसको निकालने के लिए। गंदगियां कैसे निकलेंगी सर्दी जुकाम खांसी में, ये पिछले वीडियो में हमने बताया था। ठीक है, तो अब यही सारी ऊर्जा जो कि बच जाएगी, जो कि खाने के पाचन में नहीं लगेगी, वो किस में लगेगी? शरीर की अंदर की जो गंदगियां हैं जिनकी वजह से सर्दी जुकाम खांसी शरीर को देना पड़ा है, बनाना पड़ा है, उससे निजात पाने के लिए उसमें लगेगी, उसको ठीक करने में लगेगी। शरीर के अंदर की जो गंदगी है उसको बाहर निकालने में वो ऊर्जा इस्तेमाल की जाएगी। ठीक है, तो ये है हीलिंग क्राइसिस, यानी शरीर के ठीक होने के समय पे जो उन्माद उठता है वो भूख ना लगना। तो इसका इलाज करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और इसमें जो है किसी प्रकार का दवा खाने की ज़रूरत नहीं है कि भूख नहीं लग रही है तो अब इसकी भी कोई दवा खा लीजिए, तो ऐसा बिल्कुल करने की ज़रूरत नहीं है। ये भी एक प्रोटेक्टिव फिनोमिना है, यानी आपको बचाने के लिए शरीर में भूख ना लगना एक सुरक्षा का टूल है, सुरक्षा का हथियार है। तो इसे अपना सहायक समझें, इसे अपना दुश्मन ना समझें। इसका इलाज करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तीसरी बात आती है कि नहीं खाना है, ये जान गए हैं, लेकिन अगर जब हम ठीक होने लगे थोड़ा थोड़ा तो हम क्या खाएं? तो उसके लिए खाने में आप ले सकते हैं, फल ले सकते हैं, फलों के जूस ले सकते हैं, सब्जियों के जूस ले सकते हैं। और अगर ये गाढ़े हैं तो इनको थोड़ा सा डाइल्यूट कर सकते हैं, थोड़ा सा इसमें पानी मिला सकते हैं, पानी मिला के थोड़ा पी सकते हैं इसको, अगर बहुत गाढ़े हैं तो। अदरवाइज़ जनरली फलों में पानी खूब होता है, और सब्जियों के जूस में अगर काफ़ी गाढ़ा लग रहा हो या पत्तीदार सब्जियां आप ले रहे हैं, काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, तो उसमें थोड़ा पानी मिला के उसको डाइल्यूट कर सकते हैं। साथ में जो भी आप खा रहे हैं उसमें लहसुन, प्याज और अदरक, ये 3 चीज़ों का इस्तेमाल जो है अवश्य करें अपने खाने में। जब आप थोड़ा थोड़ा ठीक होने लगें, तो जब आप थोड़ा थोड़ा खाना शुरू कर रहे हो तो इन 3 चीज़ों का इस्तेमाल अपने खाने में ज़रूर करें। ये आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को जो है बढ़ाएंगे, जिससे कि आपकी सर्दी जुकाम खांसी में जो है आपको जल्द से जल्द आराम मिलेगा। तो लहसुन, अदरक और प्याज, इन 3 चीज़ों को अपने खाने में ज़रूर इस्तेमाल करें। दूसरा, इन 3 चीज़ों को इस्तेमाल करने का और क्या तरीका हो सकता है कि इनकी चाय बना के पिएं आप, तो ये आपको गर्माहट भी देंगे, जिससे कि बलगम जो है शरीर से जल्द बाहर निकल जाएगा, और साथ में ये आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाएंगे। तो आप लहसुन, अदरक और प्याज की चाय बना के पी सकते हैं। अब ये तो हो गया खाने में क्या खाएं हम, और क्या ना खाएं, ये बहुत बड़ा सवाल है। तो इस पे बहुत विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है कि क्या ना खाएं। तो सबसे पहला जो ना खाने वाला चीज़ है वो ये ध्यान रखें कि हमेशा सभी बीमारी में मान के चलें, ये बात एक सामान्य मान के चलें कि जानवरों से आने वाली कोई भी चीज़ किसी भी बीमारी में खाना उचित नहीं है। अगर फिर भी आप खाते हैं तो वो सही नहीं है, लेकिन मैं यही कहूँगा कि किसी भी बीमारी में ये खाना उचित बिल्कुल भी नहीं है।
तो आपको सबसे पहले चीज़ छोड़नी है, जानवरों से आने वाली कोई भी चीज़ नहीं खाना है सर्दी जुकाम खांसी में। जैसे कि आपका दूध या दूध से बना कोई भी चीज़, आपका मांस, अंडा और शहद, ये सारे जानवरों से आते हैं। तो इनसे जानवरों से आई हुई कोई चीज़ जो है नहीं लेनी है, क्योंकि ये सब में काफ़ी गरिष्ठ चीज़ें हैं, काफ़ी भारी चीज़ें हैं। ये काफ़ी फैटी होते हैं जो आपके कफ को और बढ़ा देंगे शरीर में। जो आपका ठीक होने का जो समय है सर्दी जुकाम खांसी का, वो और भी ज़्यादा बढ़ता जाएगा और आप जो है हो सकता है कि काफ़ी लंबे समय तक के लिए जो है इससे ग्रसित बने रहें और भी ज़्यादा बड़ी बीमारियों में आप फंस सकते हैं अगर वो ज़्यादा लंबे समय तक बना रहा तो, क्योंकि गंदगियाँ बाहर नहीं निकलेंगी तो आप एक नई और भी बड़ी बीमारी के शिकार बन जाएंगे। तो सबसे पहले ध्यान रखें कि जानवरों से आने वाली कोई भी चीज़ सर्दी जुकाम खांसी में ना खाएं। और दूसरी चीज़ जो नहीं खानी है आपको वो है केला और बैगन। ठीक है, ये दो चीज़ें जो है आपको और ध्यान में रखनी है कि आपको केला और बैगन जो है ये नहीं खाना है। और आखिरी जो चीज़ ध्यान देने वाली है जो कि आपके खाने की है और जो कि सबसे सर्दी जुकाम खांसी में एक प्रकार से बेस्ट मेडिसिन है, सबसे महा औषधि का काम करता है, वो है आपका अनानास। ये आपके लिए बेस्ट मेडिसिन रहेगा। इसे आप टुकड़ों में काट कर खा सकते हैं या फिर आप इसका जूस बनाकर पी सकते हैं। तो ये अनानास जो है आपके लिए से बेस्ट मेडिसिन समझ लीजिए आप, ये आपके लिए जो है रहेगा आपकी सर्दी जुकाम खांसी में। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो जो है ख़त्म होता है और आशा करते हैं कि आपको ये पसंद आया होगा और इसे आप जो है लाइक करिए और शेयर करिए और कुछ पूछना है तो कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि ये बात अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचे और इसका फ़ायदा अधिक से अधिक लोग उठा सकें। तो इसी के साथ नमस्कार, धन्यवाद। और एक बात और जो ध्यान देने वाली है वो ये है कि अभी ये मैनेजमेंट यानी जो चिकित्सा का तरीका है वो अभी पूरा नहीं हुआ है। तो इसके बाद कुछ वीडियोज़ और बनेंगी इसी सीरीज़ में, तो जुड़े रहिए ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ जो है आपको मिल सकें, तो उससे जो है ये सीरीज़ पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी। तो बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत वो मिल सके, आपकी नोटिफिकेशन में वो आ सके। धन्यवाद।